हमारी कोशिश है कि हम हर संडे को एक छोटी सी प्रस्तुति कर पाए। जिस श्रृंखला में आज हम कर रहे हैं प्ले किस्से कहानियाँ, ये एंटोन चेखव इसके राइटर हैं। उनकी दो कहानियाँ हैं, अ डिफेंसलेस क्रीचर और स्नीज। इसको हिंदी में हमने नाम दिया है चीफ ऑफ बैंक मैनेजर। ये उन्हीं कहानियों का यहाँ पे अभी आप प्रस्तुति देखेंगे। नाटक की अवधि कुछ 35 मिनट के आसपास, बीच में कोई भी ब्रेक नहीं है। तो एक बार अपने मोबाइल फोन्स को चेक कर लें कि वो साइलेंट मोड पे हैं। अपने फोन को साइलेंट पे कर दें। और जो लोग इधर साइड में बैठे हैं उनकी गुजारिश है कि अगर इधर आगे आके बैठ पाएंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ से आपको विजन ठीक मिलेगा। तो लीजिए हम शुरू करते हैं अपना आज की कहानी, किस्से कहानी। मेरा नाम एंटोन चेखव है। लोग मुझे चेखव के नाम से जानते हैं। मैं एक लेखक, कहानी लिखता हूँ। तो कभी कभी अपने आप से सवाल करता हूँ कि कौन सी ताकत है जो मेरे हाथ में कलम पकड़ा देती है और कहती है कि बस लिखते रहो। एक कहानी के बाद दूसरी कहानी, दूसरी कहानी के बाद तीसरी कहानी, दिन रात। क्या छोड़िए इस बात। फिलहाल तो मेरे दिमाग में एक कहानी घूम रही है, शायद आप लोगों को पसंद आए। कहानी की शुरुआत होती है एक थिएटर से। रंग प्रेमी दर्शकों का हुजूम है। चमचमाती गाड़ियों से दर्शक उतर रहे हैं, एक दूसरे को हाथ मिलाकर ग्रीट कर रहे हैं। किसने क्या पहना है, कौन कैसा लग रहा है, इस बात पर प्रतिक्रियाएं दी जा रही हैं। लेकिन कहानी कौन सी है, नाटक कौन सा है, किसने लिखा है, कैसा है, इस बात की किसी को भी परवाह नहीं, सिवाय एक इंसान के। वन मंत्रालय में क्लर्क की नौकरी करने वाला अमरकांत श्रीवास्तव। इसको अगर जिंदगी में कोई भी प्यार था तो सिर्फ एक स्वभाव से बहुत ही महत्वाकांक्षी, एक दिन वो भी मेहनत करके एक बड़ा अफसर बनेगा। कभी भगवान की करनी कुछ ऐसी हुई कि थिएटर में एक महान हस्ती का प्रवेश हुआ, यानी कि स्वयं वन मंत्रालय के सबसे बड़े अधिकारी जनरल अजय सिंघानिया। गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। गुड
नहीं मैम, बैठिए सर। सर मेरा नाम अमर है, अमरकांत श्रीवास्तव। हाय सर। सर मेरे लिए बड़े सौभाग्य की बात है कि आज आप इस तरह, सर मैं आप ही की तरह मंत्रालय में सेवारत हूँ, मतलब एक तरीके से आप ही के अंदर काम करता हूँ कि मंत्रालय के सबसे बड़े अधिकारी तो आप ही हैं ना सर। सर मैं पेड़ पौधों के विभाग में उपप्रधान लिपिक के पद पर नियुक्त हूँ। अच्छा जी सर। भाई, बहुत अच्छा काम हो रहा है आपके डिपार्टमेंट में। थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू। सर मेरी वाइफ आपको नमस्ते करना चाह रही है सर एक बार। नमस्ते सर। नमस्ते। बस आपकी गिफ्ट है। मैम नमस्ते। नमस्ते। मैम भी नमस्ते करना चाहती हैं। नमस्ते मैम। कैसे हैं आप? मैं ठीक। बस अभी अभी आपके पतिदेव से मिलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। मैम मेरी पति मतलब हम आपस में पति पत्नी है मैडम। नहीं, आप मुझे ये बताइए कि आपकी प्रॉब्लम क्या है? सर कढ़ी चावल खाएंगे? कड़ी चावल नहीं मिल जाएगी। सर रोटी की सब्जी खाएंगे, सॉरी मतलब कोफ्ते की सब्जी खाएंगे? आपने इससे पहले कभी प्लेट उड़ाया है? सर अरे देखिए, रोटी के छाछ तो रहनी पड़ेगी सर। नहीं चाहिए, मैं नाटक देखने आया हूँ। एंजॉय करो। और उड़ाने से पहले हमें प्लेन के बारे में जानना चाहिए। तो क्या है कि इस वक्त जिस प्लेन में आप सफर कर रहे हैं वो 2084 किलो और 300 ग्राम का है। इसमें टेक्नोलॉजी है, 2 प्रोपेलर और 2 पायलट कंट्रोल वाला एक प्राइवेट प्लेन है। 2 इंजन, 2 फैन और पहिए 3। उतरने के लिए 2 बार वो सर पानी में पानी। अरे नाटक नाटक। आगे भी करते रहेंगे। हमें तो आश्चर्य होता है कि एक इंसान सर, अपने नाटक बढ़िया लग रहा है ना? इतनी बलात्कार देखो, कैसे कर देखिए सर, सकता है? बिल्कुल देखिए सर। इन्होंने कड़ी तपस्या से अपने आप को इस काबिल बनाया है। वक्त का सही उपयोग घंटे का पूर्ण इस्तेमाल कोई इनसे सीखे। What nonsense! Sorry सर, रियली वेरी सॉरी, मैं साफ कर देता हूँ सर। रुकिए सर, बहुत बड़ी गलती हो गई सर। कैसे गलती से गलती हुई है सर, मैं साफ कर देता हूँ सर। ठीक है, ठीक है, ठीक है। इट्स ओके, इट्स ओके। कोई बात कोई बात कैसे नहीं सर, मेरे को बहुत बड़ी बात है सर, मुझसे बहुत बड़ा अपराध हो गया सर, अक्षम्य अपराध सर, माफ कर दीजिए। मैं अभी साफ कर देता हूँ सर। नहीं। ठीक है, इट्स ओके, कोई बात नहीं। रिलैक्स। सॉरी सर, कोई बात नहीं। दिखा देंगे सबको जो बलात्कार करने की क्षमता यहाँ के छात्रों में है, वो संसार के किसी छात्र में नहीं। 2000 छात्रों, उत्तम दत्तदात सर ये नजला या जुकाम वगैरह नहीं है, अगर आप चिंता कर रहे हो इन्फेक्शन का। मुझे लगता है धूल का पिघल नाक में चला गया होगा शायद। ठीक है, रिलैक्स। सॉरी सर। भाई वाह वाह, क्या नाटक है। मजा आया डार्लिंग? बहुत ही अच्छा लगा यार। बहुत बढ़िया। चलेगा? चलो सर जरा बचने की है, ये वही छींकने वाला है। अरे नहीं नहीं मैडम, घबराइए मत, मेरी सारी छींक निकल चुकी है, मैं तो पूरी तरह छिप गया हूँ अभी।
मैं तो चिंता कर रहा था कि बाहर बहुत ठंड है। सर आप भीगा हुआ सर लेकर कैसे जाएंगे? मैं साफ कर देता हूँ सर। ठीक है, रिलैक्स रिलैक्स, कोई बात नहीं। अच्छा ये बताओ, नाटक कैसा था? अच्छा था ना? मजेदार? हाँ मजेदार था नाटक। कौन सा सीन सबसे अच्छा ठीक लगा? वाला माफ नहीं किया जा सकता, बहुत बड़ी गलती हो गई। ठीक है, रिलैक्स हो जाता है कई बार, कोई प्रॉब्लम नहीं, रिलैक्स। डार्लिंग, लगता है बारिश होने वाली है, घर चले, मैं भीगा नहीं सकता। अरे तुम ना बहुत चिल्लाते हो अपने ऊपर, या तो छोड़ दो। ये दो चीखों की चीखन इस योग्य भी नहीं तुम्हारे जूतों पर भी चीख सके। अरे सर मैडम सही कह रही है सर, मैं साफ कर देता हूँ, रुकिए कुछ हो जाएगा सर आपको, मैं आ रहा हूँ सर, रुकिए। बर्बाद हो गया, पूरी तरह बर्बाद हो गया। ये आदमी निकलवा देगा नौकरी से, पेड़ पौधों के विभाग से निकलवा कर झाड़ जनता टेक्निक विभाग में भेज देगा मुझे। तुम तो खामा चिंता कर। एक मामूली सी चीख थी और जन्नत तो अभी तक भूल भी गए होंगे। तुम दिल से कह रही हो बात? दिल से तो मैं भी डरी हूँ। देखा, मैं क्यों गया था थिएटर देखने? जब गया था तो मैं बालकनी में क्यों नहीं बैठ गया जाकर अपनी औकात के लोगों के साथ? कम से कम वहाँ लोगों के लिए छींकना, गैस छोड़ना, डकारना आम बात होती है। हाँ बड़े लोगों के चोचले। अच्छा सुन, मैं कल ऑफिस जाऊं और जनरल को ठंडे दिल से समझाऊं तो शायद वो मेरी बात मान जाए। और मेरा ख्याल है अगर ये सारी बातें तुम उनको याद ही ना दिलाना तो बेहतर होगा। नहीं नहीं, अगर एक दिन मुझे बड़े लोगों में उठना बैठना है ना सोनिया, तो वैसा बर्ताव करना पड़ेगा। ठीक है चलो अब सोचो। सोचा था बैंक एंगल में मकान लूंगा मैं। अमर अब सो भी जाओ। सीमापुरी में लेने लायक नहीं छोड़ेगा ये इंसान। चलो अब। अच्छा मैं 8 बजे की ट्रेन। ओफो अमर अब सो भी जाओ प्लीज। नेक्स्ट नेक्स्ट। सर मैं लास्ट हूँ। हाँ आ जाओ। क्या पिटीशन है आपकी? नहीं मेरी पिटीशन नहीं है सर कोई। तो मेरा क्यों टाइम वेस्ट कर रही हो? सर आपने पहचाना नहीं मुझे, मैं कल मिला था आपको। जी सर, थोड़ा याद करने की कोशिश कीजिए, थोड़ी जटिल परिस्थितियों में मुलाकात हुई थी आपसे। मैं पिटिशनर नहीं हूँ सर, मैं छीकर हूँ। क्या? छीकर मतलब छीक वाला सर। मैंने कल आप पर छीका था ना सर। अच्छा तो आज मेरे को थूकने आए हो? अरे नहीं सर, मैं आपसे माफी मांगने आया हूँ सर अपनी छीक के लिए। सर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ मेरी उस छीक के पीछे कोई भी राजनीतिक या सामाजिक कारण नहीं था। मानवीय हिंसा, ईर्ष्या, द्वेष, पक्षपात, इन सबसे रहित बस वो एक दैवीय प्रकोप था। आपको सजा देनी है सर, शरीर को मत दीजिए, साली नाक को दीजिए। हर जगह ऐसे करवाते हैं, इसके काम कीजिए सर, मेडिकल चेकअप के लिए ले जाइए। अगर सही बात ना होने में इसको गाड़ी में बिठाइए, गाड़ी पर रख दीजिए। सर आपकी जो मन में है वो करिए, मगर इस नाक के साथ मेरे साथ मत करिए। नौकरी से मत निकालना सर, ठीक है, बड़ी दिक्कत में आ जाऊंगा। It's okay. दो। देखो मेरी तुम्हारी बात से कोई नाराजगी नहीं है। मैंने कल ही तुम्हें माफ कर दिया था। माफ कर दिया था सर आपने। घर जाओ आप। अरे थैंक यू सर, थैंक यू। और दोबारा ऐसी बेवकूफ बड़ी बात लेके मेरे पास। अरे नहीं सर, बिल्कुल नहीं आऊंगा। थैंक यू सर। सर माफ कर दिया ना? हाँ सर सच में कर दिया ना? लिख के बताऊं क्या? माफ कर दिया है यार, कितनी बार बोलूं मैं? बढ़ सुबह से शाम तक बस यही सुनता हूं। बढ़। ओह माय गॉड, मुझे यकीन नहीं हो रहा। आपने माफ कर दिया सर, थैंक यू सो मच। भगवान आपका भला करे सर, भगवान आपकी सारी गर्लफ्रेंड्स का भला करे। भगवान करे आप उन्हें हमेशा खुश रखे, उनके एक्स को भी खुश रखे, उनके भी एक्स को। थैंक यू सो मच सर, आपको पहुंचा दे दूं सर। रुकिए सर। अमरकांत आज इतना खुश था कि उसका जो पैर था वो खुशी के मारे जमीन पर नहीं पड़ रहे। उसे सब कुछ नया नया लग रहा था, जैसे पहला प्यार होने को। वो आज इतना खुश था कि उसे आज अपनी सगी बीवी भी अच्छी लगने लगी।
बता साला। अरे हुआ क्या है? राम ज्यादा। बोलोगे क्या हुआ है? सोनिया मेरा अपमान हुआ है। अब तुम्हारा अपमान कौन करेगा? अरे मगर हुआ है। अरे तुम इतने सीधे साधे भोले इंसान हो, तुम्हारा अपमान कौन करेगा? वन मंत्रालय का मंत्री जनरल अजय सिंघानिया, उसने किया मेरा अपमान। जानते हो उसने क्या किया? क्या किया? उसने ऐसी तिकड़म लड़ाई कि मुझे मजबूर किया कि मैं उसके दफ्तर में जाऊं और उसके पैरों में गिरकर माफी मांगूं। क्या? गिड़गिड़ाऊं। तुम इतना नीचे गिर गए अमर? मगर घबराओ मत। ये वक्त आ गया है सोनिया, जब ये सर्वहारा वर्ग अपनी आवाज उठाएगा। अब हमें इस धरती पर वो क्रांति लानी होगी जहां सब बराबर होंगे, सबको बराबर का अधिकार होगा। ना कोई छोटा ना बड़ा, ना कोई गरीब ना कोई अमीर। अब से हर राष्ट्र, हर धर्म, हर वर्ग के व्यक्ति को आजादी होगी कि वो अपने से बड़े अफसर पर छींक सके। और उसका होगा मेरे द्वारा। मैं बताऊंगा मैं क्या चीज हूं, अमरकांत श्रीवास्तव क्या चीज है। सोनिया, मुझे तुम्हारा प्यार रोकना है सोनिया। छोड़ दो सोनिया, मैं चारा पाट दूंगा सोनिया। अरे पर सुन, नेक्स्ट। मैं फिर आ गया। अमरकांत श्रीवास्तव, पेड़ पौधों के विभाग में उप प्रधान लिपिक के पद पर नियुक्त। मैं फिर आ गया। क्या चाहिए ये आप पूछ रहे हैं? इतने बड़े मंत्रालय के अधिकारी, इतनी बड़ी कुर्सी पर विराजमान निम्न मध्य वर्गीय से पूछ रहे हैं कि हमें चाहिए क्या? आप अच्छी तरह से जानते हैं सर कि जीवन में दो तरीके के लोग हैं। एक वो जो शासन करते हैं, दूसरे वो जो शासित होते हैं। एक वो जो अपमानित करते हैं, दूसरे वो जो अपमानित होते हैं। फिर भी पूछ रहे हैं कि हमें चाहिए क्या? गरीब को क्या चाहिए? रोटी, कपड़ा, मकान। मेरे तीनों मेरे पास हैं। नहीं है तो जीवन में रस। रस तो आप लोग निचोड़ कर पी गए सारा का सारा। यदि आप क्या कहे काजल मैंने करे से गोरी घायल, मगर आज मेरी आंखों में काजल नहीं है सर, मेरी आंखों में अंगार है। मैं समूचा ब्रह्मांड चबा जाऊंगा आज। चीज लाजवाब, तेरा कोई ना जवाब। मैं कोई चीज नहीं हूं, मैं लाजवाब हूं। नरेंद्र मोदी, राष्ट्रपति महोदया, सब आ जाओ, आज बताएंगे हम कि हम क्या है। तुम कहना क्या चाहते हो? माफी मांगने आया था सर। आपने माफ नहीं किया सर मुझे। किया तो था। अरे नहीं सर, आपने मजबूर किया मुझे माफी मांगने के लिए। कैसा मजबूर? अरे मजबूर किया सर आपने मुझे, औपचारिक तरीके से माफ किया, अनौपचारिक तरीके से नहीं किया। क्या औपचारिक अनौपचारिक बोल रहे हो? कर तो दिया था माफ मैंने। तो अच्छी कुत्ते कमीने, हरामजादे, तू मेरे में थूकेगा? अजय सिंघानिया में थूकेगा तू? तेरी नौकरी खा जाऊंगा। नहीं सर। अब देख तू क्या करता है। फर्क पड़ जाऊंगा तेरे को मैं। एक मंगवाऊंगा तेरे को मैं। अरे सी क्लास के आदमी, चल निकल यहाँ से, निकल यहाँ से। मेरे पर थूकेगा, अजय सिंघानिया के पर थूकेगा। देखा मैं क्या करता हूँ। ठीक इसी पर अमरकांत के भीतर कहीं कुछ टूट गया। शायद आत्मसम्मान, जिसे दोबारा जोड़ा जाना संभव नहीं। उसे रह रहकर जनरल की बातें याद आ रही। उसने सारी जिंदगी कोशिश की थी अपने आप को मिडिल क्लास से अपर क्लास में ले जाने, लेकिन आज उसके सारे सपने थके हारे कदमों से अपने घर में लाते हैं। कुर्सी पर बैठा और मर गया। दरअसल मर तो वो बहुत पहले ही गया। जब आपका आत्मसम्मान मरता है तो आप मर जाते हैं। ये लोअर क्लास और अपर क्लास की लड़ाई में हमेशा लोअर क्लास हार जाता है, अपना आत्मसम्मान खो देता है और मर जाता है। इसी तरह से अमर भी मर गया।
नहीं आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी, लेकिन मेरा हमेशा से मानना है कि कहानियाँ ऐसी ही होती हैं, चाहे उसका जो अंत है वो सुखांत हो या दुखांत, कहानी ही तो है। ऐसी ही एक और कहानी मेरे दिमाग में घूम रही है, जो कि एक बैंक मैनेजर की है जो गठिया के दर्द से पीड़ित है। आइए देखते हैं आप लोगों को ये कहानी कैसी लगती है। सब काम वही छोड़ दें। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। आवाज नीचे। सॉरी सर। दरअसल मेरा गठिया का दर्द इतना उभरा है ना, यह छोटी से छोटी चीज तोप के गोले की तरह सुनाई देती है। अब तो बहुत ज्यादा दर्द होता होगा ना सर। ये सुबह कंघी करने तक में जान निकल गई। सर एक बात कहनी थी आपसे। एक औरत आपसे मिलना चाहती है सर। औरत सर हमसे? अरे आपसे सर। अच्छा। वजह पूछी तो एक लंबी चौड़ी कहानी सुनाई, जिसका सर पैर मुझे तो समझ आया नहीं। जिद करती है सीधे बैंक के मैनेजर से ही मिलेगी। हमसे मिलेगी? अरे आप से सर। अच्छा। और सर आपकी तबीयत तो ठीक नहीं है, तो मैं तो कल या परसों ये बोलता हूँ। देख, तबीयत खराब है तो क्या हुआ? बैंक के काम नहीं रुकनी चाहिए। जाओ उसे भेज दे। और हाँ सर। अरे आइए मैडम। गुड मॉर्निंग सर। सुधीर। अरे हाँ सर। थैंक यू। बताइए मैं क्या सेवा कर सकता हूँ आपकी? सर मुझे आपकी मदद की बहुत जरूरत है सर। मैं हाथ जोड़कर आपसे कहती हूँ, प्लीज सर मेरी मदद कीजिए प्लीज। वरना इस दुनिया में कौन है जो इस दुखियारी का रोना सुनेगा। मैडम शांत हो जाइए प्लीज। अरे प्लीज शांत हो जाइए मैडम। रोती आप बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। हम शांति और समझदारी से बड़ी समस्या सुलझा सकते हैं मैडम। अब बताइए आपकी समस्या क्या है? मेरी समस्या ही मेरे पति है सर। पति? पिछले 5 महीने से बीमार है। 5 महीने से भयानक रूप से बीमार है। मैं समझ सकता हूँ कि कोई भी बीमारी कितनी भयानक हो सकती है। वैसे उनको हुआ क्या है? सर उनका नर्वस सिस्टम बिगड़ गया है। जरा सी बात उन्हें झंझोड़ा। सर झंझोड़ कर रख देती है, और जरा सी बात क्या बताऊं मैं। और सर जरा सी मुझे ऐसे छूटी बिल्कुल ऐसे ही चीखें मारती है। मैं तो घबरा जाती हूँ। मुझे कुछ समझ में आ गया, लेकिन आप आगे बताइए बिना किसी रियल एक्शन के अगर हो सके। सर इधर वो बेचारा बिस्तर पर पड़ा और सर अब फिर से तो नहीं रोएगी ना? मन तो बहुत कर रहा है सर रोने का, क्योंकि इधर वो बेचारा बिस्तर पर पड़ा 5 महीने से ठीक होने की कोशिश कर रहा होता है, और सर उधर उसे बिना किसी मतलब के नौकरी से निकाल दिया जाता है सर। बड़े अफसोस की बात है। लेकिन ये बताइए इन सबसे हमारे बैंक का क्या ताल्लुक? आपको नहीं पता सर? हाँ। जब मैं क्या बताऊं सर आपको? बताइए क्या ताल्लुक है? कहीं बैठ जाती हूँ। सर
ज्यादा बीमार है। नहीं, मेरी बहन, पिछले 1 हफ्ते से उसे चक्कर आ रहे हैं सर, और चक्कर दिन पर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं सर, बढ़ते ही जा रहे हैं। बड़े अफसोस की बात है मैडम, लेकिन मैं फिर भी यही कहना चाहता हूँ कि आप यही कहना चाहते हैं सर कि वो मेरी बहन है, लेकिन आप ही बताइए सर, मैं कहाँ तक बर्दाश्त करूँ? मैंने उसका भी सब कुछ संभाल लिया था, उसके बच्चे, उसका घर, उसकी बिल्ली, उसका तोता, उसकी बकरी, उसका सब कुछ। एक दिन आपको पता है क्या हुआ? पूछो क्या हुआ? क्या हुआ? एक दिन उसके तोते ने मेरे बेटे की उंगली काट ली, फिर मेरी बिल्ली ने भी उसको काट लिया, फिर उसकी बड़ी बिल्ली हमारी छोटी बिल्ली को काटने लगी, तो मेरी बड़ी लड़की है सर, जिसका एक हाथ टूटा हुआ है, उसने उसकी बिल्ली को पानी में डुबो दिया। और सर, अब मेरी बहन पीछे पड़ी है, कहती है उसे बिल्ली के बदले बकरी चाहिए। अब आप ही बताओ सर, मैं उसे अपनी बिल्ली के बदले बकरी कहाँ से दे दूँ? सर, नहीं तो वो कहती है कि वो मेरी बिल्ली को भी पानी में डुबो देगी, नहीं तो मेरी बेटी का दूसरा हाथ भी तोड़ देगी। अरे मैडम, आपका तो सचमुच मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। लेकिन ये बताइए, इन सब चीजों से हमारे बैंक का क्या संबंध है? बताओ, आपको नहीं पता सर, जब मैं अपने पति की तनख्वाह लेने उसके दफ्तर गई तो वहाँ क्या हुआ? क्या? वहाँ उन्होंने पूरे 2436 रुपए काट लिए। मैंने पूछा किस लिए, तो उन्होंने बोला कि उन्होंने उतने पैसे फंड में से बताओ लोन के लिए निकाल लिए थे। ऐसा हो ही नहीं सकता सर, मेरे से बिना पूछे वो कभी एक पैसा नहीं निकाल सकता सर, वरना मैं उसकी सर, हालांकि अभी नहीं पहुंच सकती क्योंकि वो बहुत कमजोर है सर, और मेरी भी तबीयत ठीक नहीं रहती आजकल सर। खांसी तो इतनी भयानक आ रही है कि सुन के आपके फेफड़े फट जाए। बस करिए, बस करिए। अरे बस करिए। अब मुझे पता चल गया है कि आपके पति पिछले 5 महीने से क्यों ठीक नहीं हो रहे हैं। लेकिन अब भगवान के लिए बताइए, मुझसे क्या चाहती है? सर, सिर्फ उतना ही कानूनी तौर पर जितना मेरे पति का निकलता है, 2436 रुपए। सर, जो वो लोग मुझे कभी नहीं देंगे सर, क्योंकि वो लोग मुझ पर हंसते हैं। ऐसे बताओ, एक ऐसी औरत पे हंसना जो बेचारी कमजोर और बेसहारा हो, क्या अच्छी बात है? आप ही बताओ, अच्छी बात है? ना, नहीं ना? ना, ना, बिल्कुल अच्छी बात नहीं। मुझे आपसे दिली हमदर्दी है, लेकिन मैं सारी दम हमदर्दियों के बावजूद आपसे बस एक बात कहना चाहता हूँ। आप दरअसल गलत जगह आ गई हैं मैडम। आप उस विभाग में जाइए जहाँ पर आपके पति को नौकरी से निकाल दिया गया है। आपको क्या लगता है कि मैं उस विभाग नहीं गई होंगी? मैं एक नहीं पूरे 5 विभागों में जा चुकी हूँ सर, और वहाँ उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी सर। इन्हीं चक्करों ने तो पागल कर दिया। और सर देखिए, अब तो मेरे बाल भी झड़ने लग रहे हैं सर, देखिए मेरे बाल। अब प्लीज सर, मुझे किसी भी बात में जाने के लिए मत कहिए। मैडम, अपने बाल अपने पास रखिए, लीजिए, और मेरी एक बात ध्यान से सुनिए। ये बैंक है, हम बैंकिंग का धंधा करते हैं। यहाँ पैसा जमा किया जाता है और तभी निकाला जाता है। समझ रही है ना आप? मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? क्या कह रहे हो आप? मेरा कहने का मतलब है, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता हूँ। तो आप ये कहना चाहते हैं कि आप मेरी कोई मदद नहीं कर सकते? अरे कहने की कोशिश कर रहा हूँ, लगता है आपकी समझ में नहीं आ रही है। तो आप ये कहना चाहते हैं कि मेरा आदमी दिमागी तौर पर बीमार नहीं है? रुकिए, ये लीजिए डॉक्टर के सर्टिफिकेट। क्या आपको अभी लगता है कि मेरा आदमी बीमार है? नहीं, क्या आपको अभी शक है? शक? मैं तो कसम खाकर कह सकता हूँ आपका पति वाकई में बीमार है। पढ़ो उसे। ना, मुझे पता है आपके पति की बीमारी क्या है। बताइए, इस डॉक्टर के सर्टिफिकेट का क्या फायदा अगर तुम इसे ठीक से पढ़कर ही ना देखो? पढ़ो इसे। अरे मैडम, मुझे पढ़ लो प्लीज, पढ़ो। ओह, हाँ, इस पे लिखा है आपका पति वाकई में बीमार है मैडम। आपका केस बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत स्ट्रॉन्ग है। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता हूँ। तो आप क्या कहते हैं? आप मेरी मदद नहीं कर सकते? मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता है। और मैंने ये पढ़ लिया है, जिसको मैं एक बार पढ़ लेता हूँ उसे वापस पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती है। सर, तब आपने ठीक से नहीं पढ़ा, तब ठीक से पढ़ लीजिए। मैडम, मैंने फुल स्टॉप और कॉमा तक पढ़ लिए थे। सर, हो सकता है आपने सरसरी तौर पर पढ़ा था, थोड़ा गहराई से पढ़ लीजिए। अरे मैडम, मैंने इतनी गहराई से पढ़ा है कि नदी की तलहटी में डूब डूब कर पढ़ा है। अगर परीक्षा हुई ना तो 100 में से 100 नंबर आएंगे। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता।
आप प्लीज चले जाइए यहाँ से। सर क्या आपने वो बात पढ़ा है जहाँ पर लिखा है हाँ कि उसका नर्वस सिस्टम खराब है? हाँ, पढ़ा है, लिखा है कि आपके पति को नर्वस डिसऑर्डर है। बहुत दुख हुआ। प्लीज आप प्लीज चली जाइए, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता हूँ। क्षमा कीजिए मुझे। पागल औरत, तेरी ये जरा सी बात तेरी गंदी खोपड़ी में घुसती है। यहाँ पर अपनी समस्या लेकर आना ठीक वैसा ही है जैसे कसाई की दुकान पर जाकर बाल कटवाना। कसाई की दुकान पर बाल नहीं कटा करते। कोई अपने बाल कसाई की दुकान पर कटाने क्यों जाएगा भाई? क्या आप जाते हैं? नहीं ना? देखो आप उस पर हंस रहे हो। शुक्र मनाम की सांस ले रहा हूँ। क्या मैंने आपको बताया कि मैं भूखी मर रही हूँ? पिछले 3 दिन से मैंने खाना नहीं खाया। सर खाना चाहती हूँ लेकिन पेट में टिकता ही नहीं सर। और 1 कप कॉफी को आज 3 बार पिया है मैंने। अरे सुधीर! और सर अब तो हड्डियों का ढांचा भी हो गई है। देखो बिना किसी वजह के देखो ऐसे बेहोश हो जाती हूँ। देखो मैं से 8 बार होता है मेरे साथ। अरे सुधीर! क्या हो गया सर? कुछ गड़बड़ क्या? इसे बाहर निकाल। इसे अंदर आने किसने दिया? अरे आपने तो कहा था सर औरत है अंदर आने दो। इसके बाद डॉक्टर सर्टिफिकेट भी है मैडम। हाँ वही तो मैंने पढ़ा नहीं। मैंने नहीं दिया तूने तो ठाकुर फेंक दिया। तुम मुझे दे बेटा रुकना तुम मुझे दया रखते हो बेटा। जरा से पढ़कर बताओ और बताओ कि मेरा आदमी बीमार है नहीं। अरे मैडम पर ये तो मैंने पढ़ा था वो भी 2 बार। मैंने तो 3 बार पढ़ा था। तुमने सिर्फ देखा ना पढ़ा नहीं ना पढ़ो। अरे मैडम मेरा विश्वास कीजिए। अरे पढ़ ले बेटा, ये पढ़ ले। ये कलेश नहीं जाएगी यहाँ से। मैडम इसमें लिखा है कि आपके पति बीमार हैं। अब प्लीज आप बाहर चलिए वरना मुझे किसी को बुला के आपको जबरदस्ती यहाँ से हटवाना पड़ेगा। हैं? जबरदस्ती? बोल मत कर। बुला किसी को, बुला पुलिस को, बुला सीबीआई को, बुला कांस्टेबल को बुला, पर इससे बाहर निकाल। अगर मुझे किसी ने भी हाथ भी लगाया ना तो मैं इतनी तेज चिल्लाऊंगी कि यहाँ पूरा शहर इकट्ठा हो जाएगा। और ऐसी बहन से कोई संबंध नहीं रखेगा जहाँ एक ऐसी बेचारी युवला के साथ सलूक किया जाता हो जो बेचारी कमजोर और बेसहारा हो। कमजोर और बेसहारा? तू इतनी ही कमजोर है जिसने टक्कर मारने के लिए दौड़ता हुआ सांड, और तू इतनी बेसहारा है, तू इतनी ही बेसहारा है जैसे झोपड़ी में गिरती हुई बिजली। तू सुनाती है औरत, तू महामारी है जो अपने साथ खेत खलियान सबको बहा ले जाएगी। तू ऐसी प्लेग है जो महाद्वीपों को मीलों खा देगी। तू जैसी औरत मेरे जैसे आदमी को पागल करके अपने पति के जैसे हालत में पहुंचा देगी। तू सुनामी है, निकल निकल। तो आप चाहते हैं कि आप मेरी कोई मदद नहीं कर सकते? सर फोड़ इसका, मैडम सर फोड़ इसका, बता मैं क्या करने की कोशिश कर। अरे मैडम आप बाहर चलिए ना। सुना तुमने? सुना वो किस तरह मेरी बेइज्जती किए जा रहा है? वो तो मैं मुझे मारने को बोल रहा, बताओ। मैं तो पहले से मरी जा रही हूँ इस खांसी से। अरे मैडम पर ये बात तो बाहर चलकर कर सकते हैं ना। हाथ छोड़ मेरा, हाथ छोड़, बचाओ यार, मुझे मारने कोई है तो मुझे बचा सकता है, प्लीज हाथ तो अरे सर बचाओ। मैंने उसका हाथ पकड़ा सर, मैंने कहा मारा। ना मारा, नहीं, नहीं मारा ना, हाँ। मैं तुझे हुक्म देता हूँ, मार मार इसे। और जब तक ये बाहर ना जाए, लाठी से मार, डंडा से मार, रात से भी मार, पर से बाहर निकाल। मैं तुझे श्राप देती हूँ, तेरे इस बेड पे मेरा काला अभिशाप। तू और तेरे सारे खातेदार बर्बाद हो जाएंगे, बर्बाद। तेरी तिजोरियों में रखे हुए सारे नोट आलू बन
अरे मैडम आइए। सर 500 रुपए और लूंगी ओला उबर के। थक गई हूँ बहुत। आप लोगों ने तो देखा ही होगा कितनी मेहनत करनी पड़ती है। अरे ऐसे चांद और 900 तक का भी किराया दे दे बेटा, पैसे भर निकाल। अरे मैडम आइए, मैं आप पे एक पैसा देता हूँ। सर आप बहुत दयालु आदमी हैं। मैं अपना शर्ट वापस ले ना नहीं सर, लेके जाऊंगी। आप बहुत अच्छे आदमी हैं। शराब वापस हो जाए, शराब वापस हो जाए, सारे आलू नोट बन जाए, सारे आलू नोट बन जाए, सारा प्याज सोना बन जाए, सारे मूली चांदी बन जाए और सारे टिंडे डायमंड बन जाए। शाप तो ये है कि तू यहाँ से चली जा। जा रही हूँ। खाओ बेटा सामान। बहुत अच्छे इंसान हैं। मिलते रहेंगे। सर एक काम हो गया आपसे। मुझे एक सिफारिश सी चिट्ठी चाहिए होगी अपनी पति की नौकरी के लिए। लिखता हूँ। नहीं अभी लिखने की जरूरत नहीं है। मैं कल फिर आ जाऊंगी। तब तक के लिए खुदा ये तो कल पूरी आज के प्रोग्राम का नाम तो हमारा किस्से कहानी है, जिसमें हमने एंटोन चेखव की लिखी हुई 2 कहानियां द स्नीज और डिफरेंसलेस क्रीचर को आपके सामने पेश करने की कोशिश करी। बात करते हुए इस प्रकार है हर्षित गोयल, ऑनलाइन हमें सब्सक्राइब, लाइक्स, कमेंट ये सब ना करें तो चलेगा। ऑफलाइन में हमारे साथ बैठे और ऐसी एक छोटी सी प्रस्तुति देखें। आप लोगों के लिए कुछ कॉफी और बिस्किट्स का इंतजाम है हमारे पास। आप बिल्कुल बात कर सकते हैं, एक अच्छी शाम गुजारने की कोशिश करेंगे और कॉफी आने में 5 मिनट लगेंगे। और इस नाटक के निर्देशक थे हमारे विजय।